हम सुबह उठते हैं, हम फ्रेश नहीं रहते बिकॉज ऑफ आवर पार्टनर जो है रात की नींद खराब कर देते हैं। क्यों? बिकॉज उसके स्नोरिंग के हैबिट के कारण हमें नींद नहीं आती। क्या आपको पता है आपके पार्टनर का वेट बढ़ता जा रहा है बिकॉज ऑफ दैट उनका जो है स्नोरिंग बढ़ रहा है। और दूसरा, अगर पार्टनर जो है अननेसेसरी कोई ड्रग तो नहीं ले रहा है, आपको उसको जानना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल कौन कौन से ड्रग है? एंटी हिस्टामिक ड्रग तो नहीं ले रहा है। दूसरा, एंटी एपिलेप्टिक का ड्रग तो नहीं ले रहा है। तीसरा, रात की सोने की दवाई तो नहीं ले रहा है। चौथा, अपने आप को काम करने के लिए दवा तो नहीं ले रहा है। ये सभी के कारण उनका जो है स्नोरिंग बढ़ जाता है। तो समाधान क्या है? समाधान एक ही है, 7588362153।